चलो मारो। ये पूरा फाइनल आ जाए लास्ट। अब इसके बाद कलर नहीं मारे, इसके बाद पेपर पर सब निकाल देंगे। ये पूरा फाइनल आ जाए लास्ट।
मारो, इधर मारो, इधर मारो, इधर मारो। अभी नहीं मारेंगे, उसके बॉलर लास्ट आते हैं। ये पॉलिश में तुम ये लोग करके दो, लेके जाओ गाड़ी पॉलिश करके दो मेरे को। हाँ खत्म बना के मैं जाऊँगा, सीरियस बता रहा हूँ। नहीं गाड़ी पॉलिश करो तो मालूम पड़ेगा भाई, झूठ पर। करके पूरा गाड़ी रेडी होने बाद आपको एंड में भेजूंगा, लास्ट में फोटो पॉलिश पुलिश करने बाद भेजूंगा। मैं गाड़ी पूरा फाइनल हो गया, अभी ये पूरे गाड़ी पूरा फाइनल हो गया। देखिए गाड़ी पूरा फाइनल हो गया अभी। अब इसको पॉलिश करने भेजूंगा मैं शाम को। गंद हो गया, चल पूरा एकदम साफ कर देना। ये गाड़ी पूरा फाइनल हो गया।
बम्पर मारा बहुत देखिए। डिग्गी मार चुके हैं, ठीक है, डिग्गी बम्पर मार चुके हैं, तीसरा हाथ मार देंगे अभी। देखिए गाड़ी में टॉप में जो कितना साइन आ गया पूरा। देखिए टॉप मारा है, पहला हाथ है, अभी दूसरा हाथ मार रहे हैं। अभी कि हम लोग पीयू का कलर मारते हैं, फर्स्ट क्वालिटी का कलर मारते हैं हम लोग। टॉप कलर मार रहे हैं अभी हमारे पेंटर, ये दूसरा हाथ मार रहे हैं। और हमारे काम के बारे में कुछ बोलना नहीं पड़ेगा सर, काम एक नंबर का। देखिए काम एक नंबर जैसा मन उससे करना है। ये देखिए हमारा फर्स्ट क्वालिटी कलर में अपना कोई दिक्कत नहीं है। कलर लाऊंगा एक नंबर हम लोग लगता है। कलर बहुत महंगा लाया हूँ मैं, अभी लेकर हल्का मिला रहे, ये देखिए लेकर है। उनके बाद हार्डनर बनाएंगे। तीसरा हाथ मार रहे हैं, देखिए।
कैसे गंदा लाड़, इधर आओ, देखो कितना लाड़ दिख रहा है, देखो देखो कितना गंदा लाड़ दिख रहा है। देखो चलो गाड़ी फाइनल हो रही है गाड़ी हमारे, और अभी कलर मारेंगे, अभी हम लोग पेंटर मारे, बिस्तर मार चुके हैं। मैं नई मुंबई कोपरखाने से बात करूँ, वेकर ऑटो से। ये देखिए अभी गाड़ी को कलर मार रहे हैं। ये कलर मारना चालू करेंगे अभी 5-2 मिनट में। पहुँच रहे गाड़ी को पूरा पहुँच रहे। ये मैं हाईवे रोड है, ये देखिए गाड़ी आता है जाता है, दुकान वगैरह सब आजू बाजू में। नई मुंबई कोपरखाने सेक्टर 19, एक वीरा मंदिर के बाजू में गैरेज हमारा शॉप है। देखिए अभी अंदर कलर मार रहे, सब गाड़ी हटा दी हम लोग, कलर मारेंगे अभी अंदर। चालू हो गया अभी हमारे इधर टॉप में मार रहा, पहला हाथ मार रहे। भी ये पहला हाथ है। पहला हाथ चालू काम किया अभी हमारे भी इधर। क्या हुआ? होंडा जैसी गाड़ी है, होंडा। ये गाड़ी कलर कलर होके जाएगी पूना। ये गाड़ी जाएगी पूना, पुणे में रहेगी गाड़ी, उधर हमारे साइड उधर रहते हैं सर। होंडा जैसी गाड़ी है, पुणे जाएगी गाड़ी। गाड़ी पुणे में रहेगी। अभी पहले हमारे इधर रहते थे कोपरखाने, भी पुणे जाएगी गाड़ी है।
ये गाड़ी का काम हम लोग करते परमानेंट। ये गाड़ी हमारे फिक्स है हमारे पास काम के लिए। और आपको कोई भी गाड़ी लेंगे तो आपके दोस्त को मैम को आपको हम लोग यूट्यूब में छोड़ दें। यूट्यूब में शेयर करिए, लाइक करिए हमारे को भी। हमारा काम आपको बहुत पसंद आएगा। काम के बारे में नहीं बोलूँगा, काम एक नंबर करके दूँगा, गारंटी के साथ दूँगा। काम तो एक नंबर गारंटी।